क्या आप जानते हैं कि आपकी बिल्ली की आंखों का रंग उसकी शख्सियत के बारे में बहुत कुछ बता सकता है? अगर आपकी बिल्ली की आंखें पीली हैं, तो समझ लीजिए कि आपके घर में एक नन्हा सा शरारती बच्चा मौजूद है। पीली आंखों वाली बिल्लियां खेल कूद की दीवानी होती हैं। हर जगह छलांग लगाना, चीजें गिराना, इधर उधर भागना और नई नई शरारतें करना इनका पसंदीदा काम होता है। नीली आंखों वाली बिल्लियां ध्यान की भूखी होती हैं। ये दरवाजे पर आपका स्वागत करती हैं, आपकी टांगों से लिपटती हैं और जहां आप जाएं पीछे पीछे आ जाती हैं। ये बिल्लियां सच में चिपक कर रहने वाली प्यारी दोस्त होती हैं। हरी आंखों वाली बिल्लियां खुद को राजकुमारी समझती हैं, ऊपर से थोड़ी दूरी बनाए रखती हैं, लेकिन अंदर ही अंदर आपकी मोहब्बत को तरस रही होती हैं। दो अलग अलग रंगों वाली आंखों की बिल्लियां घर की शाही रानी होती हैं। इन्हें अपना स्पेस पसंद होता है और ये सिर्फ अपने खास इंसान पर ही पूरा भरोसा करती हैं। क्या आपने कभी ध्यान दिया कि आपकी बिल्ली का बर्ताव उसकी आंखों के रंग से मिलता